गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम इंग्लिश में करेंगे लुक एंड सर्कल। एग्ज़ाम से पहले हम आई की साउंड कर रहे थे, अब हम इसके आगे के क्वेश्चन करेंगे। पहले हम डेट डालेंगे 3/8/21। क्वेश्चन लिखेंगे लुक एंड सर्कल। लुक माने देखना, सर्कल माने गोला डालना। अब यहाँ पिक्चर्स है, इनको देखना है, देख के और सही उस पर सही नेम पर इन्हें सर्कल करना है। जैसे देखो ये क्या है, यहाँ देखो ये क्या बना हुआ है, लिप। लिप की स्पेलिंग ढूंढो और उसके बाद उस पर सर्कल डालो। पहले है TIP टिप, LIP लिप। यहाँ पे क्या है, लिप पे हम सर्कल डालेंगे। फिर क्या है PIP पिप। उसके बाद है 6, SIX 6, SIX 6, MIX मिक्स, FIX फिक्स। फिर है पिल, WILL विल, FILL फिल, PILL पिल। सर्कल डालेंगे हम पिल पर। उसके बाद है टिन, BIN बिन, TIN टिन। फिर है FIN फिन। नेक्स्ट पिक्चर है हमारी पिन, PIN पिन। यहाँ पे हम पिन पे सर्कल डालेंगे। आगे लिखा है MIN मिन और WIN विन। फिर है निब, RIB रिब, FIB फिब, NIB निब। बिन, ये क्या बना हुआ है, बिन, FIN फिन, VIN विन, TIN टिन। ये देखो ये क्या है, बिग, बिग माने बड़ा, BIG बिग, FIG फिग, PIG पिग। उसके बाद क्या है पिक्चर, बिब, NIB निब, RIB रिब, BIB बिब। ऐसे आप पिक्चर्स देखोगे और उनके नाम ढूंढोगे और उसके यहाँ पर सर्कल डालोगे। ठीक है।